अच्छा रीडिंग करने जा रहे, पर तभी एक हाथी का ध्यान शेर पर जाता है। अच्छा, कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला शेर उसको भगाकर निफिकिर सो जाता है, लेकिन हाथी पूरा गैंग के साथ लौट चुका था। उठ जा। हाथी लोग अपना पढ़ाई छोड़कर शेर को परेशान करने में लग जाते हैं, क्योंकि हाथी लोग पहले ही फैसला कर लिए थे। हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम। मेरे को जाना पड़ेगा, मेरे को जाना। फिर शेर को एक हिरण दिख चुका था और इस पर ढप्पा बोलने वाला था कि हिरण इसको देखते ही, पर ये क्या हिरण तो इतने लोगों को देखकर भागा है। शेर इन पर अपना गुस्सा उतार ही रहा था कि तभी इसका ध्यान कुछ लोफर क्रोस पर जाता है जो पिकनिक पर आए हुए थे। ये सब क्या देखना पड़। पर शेर हाथियों से पीछा छुड़ाने के लिए भागने रहा था। हे प्रभु, हे प्रभु। एक कौंग का बच्चा इतना डरपोक है कि एक छिपकली से इससे शेर की फट रही थी। थोड़ा देर के बाद कौंग अपनी आंख को खोलता है। 1 सेकंड। तभी इसको वही छिपकली दिख जाता है, जिससे ये वहीं पर टपक गया। शेर डरपोक को उठाता है, पर ये उठने का नाम ही नहीं ले रहा था, तो शेर इसको नीचे की ढकोल दिया, जिससे इसका हौस आ जाता है और इसको एक झापड़ धराने की धमकी देकर चला गया। लेकिन ये साला वहीं पर गुस्सा हो रहा था, तो कौंग के बच्चे इसको उठा उठाकर पटकने लग जाता है। छिपकली के कारण कौंग फिर से टपक जाता है। अरे मुझे चक्कर आने लग गए। बाप रे। और छिपकली थैंक यू बोलवाने के लिए इसके पास आता है, पर ये फिर से बेचारा को भगा दिया और बहुत ही कष्ट के साथ घर जाता है कि तभी इसका ध्यान कुछ कौवा पर जाता है जो अपना शादी के लिए न्योता लिख रहा था। इसको विश्वास नहीं होता और कौंग को घसीटते ले जाने लगता है, पर तभी कौंग एक खंभे में बाप रे। हे प्रभु, हे प्रभु। हे हरि। खत्म। कौंग अपने बदला के लिए उठ करके देखा तो शेर था। कौन है बे तू? डरपोक छिपकली को देखते ही छिप गया, फिर से चेक करने के लिए निकलता है। भारी मिस्टेक हो गया सर। लेकिन शेर माफ करने के लिए तैयार ही नहीं था और पुष्पा राज के स्टाइल में छिपकली को घुमाने लगता है कि तभी मिस्टेक से छिपकली हाथ से छूट जाता है। हे प्रभु, हे प्रभु। हे हरि राम। शेर का कॉलर में हाथ लगाकर अपनी औकात दिखा रहा था। अरे मुझे चक्कर आने लग गया। इससे कौंग वहीं पर टपक जाता है। हे प्रभु, हे प्रभु। हे हरि राम कृष्ण। आ गई माल आ गया। शेर इसको लेने आता है, लेकिन तभी इसको भी कोई गायब कर दिया। साला शेर को कुछ समझ में आ ही नहीं रहा था, तभी इसका ध्यान थोड़ा दूर जाता है, जहाँ पर एक बलवीर जैसा हिरण दूसरों हिरण को बचा रहा था। भारी मिस्टेक हो गया सर। ये इतना कसकर दहाड़ता है कि वहाँ के सारे पक्षी अपनी जान बचाकर भाग जाते हैं। इसको कुछ समझ में नहीं आता है और इसको जैसे ही जानने की कोशिश करता है कि वैसे ही अपना स्टाइल दिखाने लगा। इसके वजह से पूरा धरती हिलने लग जाता है। साला मुझे चूना लगा रहा था। लेकिन शेर पत्थर को रोकने के चक्कर में साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। खत्म। थोड़ा देर के बाद अपना बदला लेने आ जाता है, पर तभी इसका ध्यान एक कौवा पर जाता है जो अपने माल के चक्कर में धोखा खाया हुआ था। अब बेचारा शेर इसको देखकर कुछ और ही समझ लेता है। कौन है बे तू? हिरण अपने बीवियों को बाहर जाने के लिए कह दिया और अपनी औकात दिखाता है, जिसके कारण शेर पेड़ पर चढ़ चुका था, लेकिन थोड़ा ही देर में धरती डोलना बंद। साला शेर जैसे ही पीछा छुड़ाता है, वैसे ही रेड हिरण गोला बना कर मारने लगता है, क्योंकि शेर हिरणों को बहुत छेड़ता है। लेकिन ये सब कारनामा एक मेढक देख रहा था। हे प्रभु, गोला चलाकर इतना गांज दिया था कि हे प्रभु, हे प्रभु। हे हरि राम। लेकिन अब रेड हिरण के पास एक भी गोला नहीं बचा था। साले को छोड़ूंगा नहीं। निर्लज्ज, तू फिर आ गया। पर हिरण शेर को सबक सिखाने के लिए अपनी गोला बनाने लगता है। मेरे को जाना पड़ेगा। शेर गोला में फंस चुका था। साला शेर हिरण को डरवा रहा था, इसलिए रेड हिरण इसको उठाकर बाप रे। पटक देता है। लेकिन शेर गिलहरी को देखते ही ये सब क्या देख। ये भगवान। आखिर में शेर परेशान होकर सो जाता है, लेकिन नाती के बेटा बंदर शेर देखने के लिए उठता है। भारी मिस्टेक हो गया। शेर का शक बंदर पर हो चुका था, हे प्रभु, हे प्रभु। हे इसलिए दौड़ाकर एक रोबोटिक जिराफ पर चढ़ा दिया। लेकिन शेर को नाती के बेटा पर बहुत मुंड गर्म होता है और इसके पास जैसे जाता है तो ये स्लेटर लेने लगता है। शेर का मुंड लहरते जा रहा था, लेकिन बंदर नाती के बेटा अपना आइंस्टाइन का दिमाग लगा कर चला जाता है। बेचारा इमोशनल शेर बिना जान जीव का अपनी औकात दिखाता है।
हिम्मत ना होने के कारण वहीं पर सो गया, लेकिन बंदर टारगेट फिक्स करके अपनी ड्रामा चालू कर देता है, जिसके साउंड के कारण शेर को उठना पड़ जाता है। इधर से शेर दौड़ा कर जाता है पर उधर से लटक कर आता है, जिसके चलते बंदर बाप रे ये भगवान। आखिर में शेर परेशान होकर सो जाता है, लेकिन नाती के बेटा बंदर शेर देखने के लिए उठता है। भारी मिस्टेक हो गया। शेर का शक बंदर पर हो चुका था, हे प्रभु हे इसलिए दौड़ाकर एक रोबोटिक जिराफ पर चढ़ा दिया था। लेकिन शेर को नाती के बेटा पर बहुत मुंड गर्म होता है और इसके पास जैसे जाता है तो ये स्लेटर लेने लगता है। शेर का मुंड लहरते जा रहा था, लेकिन बंदर नाती के बेटा अपना आइंस्टाइन का दिमाग लगा कर चला जाता है। बेचारा इमोशनल शेर बिना जान जीव का अपनी औकात दिखाता है। हिम्मत ना होने के कारण वहीं पर सो गया, लेकिन बंदर टारगेट फिक्स करके अपनी ड्रामा चालू कर देता है, जिसके साउंड के कारण शेर को उठना पड़ जाता है। इधर से शेर दौड़ा कर जाता है पर उधर से लटक कर आता है, जिसके चलते बंदर बाप रे थोड़ा सा क्या टच कर दिया, जिससे मेढक इसको गाली देने लगा, लेकिन इसको पिचकाने के कारण ए लबड़ की जैसे बिहेव करता है। शेर इसको ही टेस्ट करने के लिए फिर से पिचकाता है। देखा तो सचमुच में फुटबॉल की तरह उछल रहा था। इसको ए सब करने में मजा आ रहा था, इसलिए फिर से करता है। लोमड़ा बहुत ही इस पर हंस रहा था, इसलिए शेर मेढक को पूरा निशाने पर पिचकाता है। ए लोमड़ा कल वाला बदला लेने के लिए मेढक को उसके सिर के पास रख देता है, जिससे साला लोमड़ा बहुत हंस रहा था, इसलिए शेर मेढक को लीजा कर उसके मुंह में ठूस देता है और इसी में पिचका देता है, जिसके कारण बाप रे थोड़ा देर के बाद 2 रुपया में मेढक को माना लेता है, जिसको देखकर शेर पहली फुर्सत में निकल लेता है और भागकर टूटे हुए पेड़ में घुस गया। थोड़ा देर के बाद लोमड़ा वहाँ पर पहुँच जाता है और मेढक को पिचकाकर उसी में डाल दिया। मेढक का कांड देखने के लिए पेड़ के ऊपर चढ़कर और मैं आसमान की ऊंचाइयों में एक सेकंड। हे प्रभु बाप रे एक मेढक के चलते ये सब हाल हुआ था, लेकिन अब दोनों सैकड़ों मेढकों के बिछ गए हैं और दोनों अलग अलग छिप गए। कल वाले बादल के लिए दोनों आपस में झगड़ने लगे, लेकिन तभी लोमड़ा एक बड़ा मेढक को नानकर पिचकाने की बहुत कोशिशें करता है, लेकिन ए पिचकने का नाम ही नहीं लेता। वहीं पर शेर एक ही बार में 4-4 मेढकों को छोड़ता है, जिसके चलते पत्थर दलक जाता है। इससे मेढक पचक चुका था, इसीलिए लोमड़ा जल्दी से भागकर शेर के पास छिपता है। वैसे ही पत्थर भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? अरे दादा रे लेकिन पत्थर दोनों को नीचे ले जाकर ऊपर नीचे करने लगता है। मुन्ना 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 ये साला एक नंबर का चोर है। शेर का छिपाया हुआ बेदाम को लेकर भाग रहा था, पर तभी इसके पंजे की आवाज शेर सुन लेता है। साले को छोड़ूंगा नहीं। लोमड़ी फूड को रखकर फिर से लेने जा रहा था कि तभी साला शेर अपनी औकात दिखाने में था कि तब तक लोमड़ी इसको उल्लू बनाकर चली गई। शेर लोमड़ी को ढूंढने के लिए इधर आता है, पर तभी शेर का ध्यान उस कौवे पर जाता है, जो अपने मोटापे को कम करने के लिए योगा कर रहे थे। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? शेर विदाउट छेड़खानी किए खाई के नीचे देखने लगता है, पर लोमड़ी तो छिपी हुई थी और इसको मौका देखते ही बेदाम को लेने चली जाती है। लेकिन शेर सही टाइम पर सारा माजरा देख लेता है। मैंने कुछ नहीं किया। हे प्रभु बेचारा शेर लोमड़ी को खोजने के चक्कर में बहुत कुछ किया है और उदास होकर थोड़ा दूर पर बैठ गया, पर तभी शेर का पिछवाड़ा एक घड़े में फंस चुका था। मैं मरी जाऊंगा भगवान। इसलिए बेचारा बहुत कलप रहा था, पर तभी लोमड़ी लाइट की स्पीड से पार हो गया। साला लोमड़ी को इस पर दया आ जाता है और शेर को छोड़ाकर खुद ही उस बिल में चला जाता है और बिल से नीचे उतरकर एक और घड़ा खोद रहा था। बट तभी इसका ध्यान अपने गड्ढे पर जाता है, जो पूरी तरह से बंद हो चुका था। शेर लोमड़ी को दौड़ाकर एक खाई के पास नान देता है, पर तभी शेर को कुछ शक होता है और ढक्कन को बहुत जोर से खींच दिया, लेकिन इसमें बहुत सारे बेदाम थे, जिससे शेर नीचे की ओर गिर जाता है। बेदाम से शेर फुल हो चुका था, लेकिन लोमड़ी अपनी सारा बेदाम को मुंह से छीनने लगा। शेर
शेर कभी भी सोने की कोशिश करता, वैसे ही शेर को डिस्टर्ब कर देते। अब तू गया बेटा। पकड़ने के चक्कर में शेर का हालत पेंचर हो चुका था। पर तभी शेर अपने साइड में देखा तो एक मेढक था जो अपने जीभ के सहारे तितलियों को चट कर देता था। शेर इस सब देखकर आराम फील करता है और आराम से आकर सोने लगा। पर तभी कुछ तितलियां शेर का नींद तोड़ देते हैं। इसलिए शेर मेढक को लेकर आ जाता है और मेढक पूछता है क्या करना है, तो शेर समझ रहे हो? नहीं। ये भगवान। इतना सुनते ही मेढक अपना काम करने लगता है। ये देखकर शेर पूरा खुश हो चुका था और काम होते ही जाने के लिए कहता है, पर मेढक तेरी बहन का